सीमेंट का इस्तेमाल उसके बैग को खोले बिना भी किया जा सकता है। इस टेक्निक को बैग सीमेंट मेथड कहते हैं। इसमें सीमेंट के पूरे बैग को सीधा पानी में भिगो दिया जाता है। जब पूरा बैग पानी सोख लेता है तो उसे वहीं पर जमने के लिए रख दिया जाता है। सीधा साधा तरीका है, ना ज्यादा मेहनत ना ज्यादा मिक्सिंग की झंझट। इससे लेबर कॉस्ट भी बचती है। लेकिन रुको, इस तरीके से जो सीमेंट ब्लॉक बनता है उसकी हार्डनेस उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं होती, यानी ये सिर्फ टेम्परेरी यूज के लिए सही है। मतलब अगर आपको कहीं मजबूत दीवार या चीजें बनाना है तो रेगुलर तरीका ही बेहतर होता है।